क्या आपको पता है छींक रोकना आपकी जान ले सकता है? हमारी एक छींक की रफ्तार 160 किलोमीटर प्रति घंटा होती है। इतनी तेजी से तो इंडिया में ट्रेन भी नहीं चलती और एक झटके में 1 लाख पानी की बूंदें बाहर आती। अगर आप इसे रोकते हैं तो सारा प्रेशर बाहर निकलने के बजाय आपके दिमाग और कानों की तरफ चला जाता है। इस प्रेशर से आपकी कान के पर्दे फट सकते हैं या दिमाग की नस डैमेज हो सकती है। तो हीरो बनने के चक्कर में इसे रोकना मत, वरना बगल वाले के चक्कर में आपका ज्यादा नुकसान हो जाएगा। और हाँ, लाइक सब्सक्राइब करके जाना।